हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारे पास जो प्यारे प्यारे चिड़िया थे। देखिए वो कैसे खा रहे हैं पालक। तो आप जो येलो वाला देख रहे हैं उसका नाम मैंगो है, और जो अभी झूले से उड़ के गया वो कीवी है। हमने आपको जब वो छोटे छोटे थे हमने आपको तब दिखाया था। देखिए जो झूले के ऊपर बैठा है उसका नाम लेमन है। आप देख सकते हैं वो कितने ज़्यादा खुशी से खा रहे हैं। हमारे पास इतने कलरफुल बर्ड्स हैं, आप देख सकते हैं कितने वैरायटी ऑफ कलर्स हैं, कितने प्यारे हैं। अभी सुबह का समय है और सुबह सुबह हमने उन्हें पालक देते हैं हम, तो इतने खुशी से वो खा रहे हैं। और आप देख सकते हैं वहाँ पे चावल और वहाँ पे एक क्यूब जैसा है, वो उनका कैल्शियम है। और वहाँ पे और पालक है और वहाँ पे मटके भी लटके हुए हैं जहाँ पे वो लोग उड़ उड़ के बैठ रहे हैं और वहाँ से आके खा रहे हैं। जितने भी मटके के अंदर जो भी चिड़ियाएँ थी